गाइस, आप देख रहे हैं मेरा चैनल मिस्टर साइंस एक्सपेरिमेंट। सो गाइस, आज हम इस ठंडे वाटर को गर्म में बदलने वाले हैं। तो इसलिए चाहिए हमें 2 न्यू ब्लेड, चाहिए एक वायर, ये के साथ डांडी के साथ, और चाहिए करंट। यहाँ पर करंट का बोर्ड है। सो जिसको मैं नहीं करूँगा, मेरे एक आंसर कर देंगे क्योंकि करंट का मामला है, इसलिए इसको लगा दें। लगा रहे हैं हम। ये ठंडा वाटर गर्म में बदल जाएगा। सो उससे पहले एक चीज़ आप घर पे मत ट्राई कीजिएगा। सो चलिए गाइस, आज के वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे एक्सपेरिमेंट बहुत ही डेंजरस है। आप इसे कुछ भी घर पे या कहीं पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। ऐसे लगा रहे हैं, देख लीजिए। अब लगा हो गया है। लगा रहे हैं, थोड़ी देर लगेगा। देखिए, क्योंकि करंट का मामला है, इसलिए थोड़ी सी सावधानी ले रहे हैं हम, जिससे हमें करंट ना लगे। ऐसे चीज़ हम कर रहे हैं। अब इसके अंदर चले गए। अब जैसे ही हम अब इस तरह को यहाँ पर स्विच बोर्ड है, वहाँ पर देंगे। हाँ, ठीक है। अब ऑन करने से ये जेल मतलब ये पानी गर्म हो जाएगा। ऑन हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो बुलबुली है वो निकल रहा है। जो बुलबुली है, इसके अंदर जो बबल है वो निकल रही है। हाँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा गर्म होने के लिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने कम हो रही है गर्म ये पानी। से पानी कितने तेज गर्म हो रहा है, देख सकते हैं। पानी गर्म हो रहा है। जो ब्लेड के अंदर बबल लगा हुआ है, ऊपर बबल उठ रही है, देख सकते हैं। ये पानी गर्म हो रही है और वो जो भाप है वो जमा हो गया है। ये देखिए, पानी गर्म हो गया, पूरा गर्म हो चुका है। यहाँ पर सफेद रंग जमा हो गया है। देखिए, यहाँ पर भाप जमा हो गया है। बहुत ही गर्म पानी है। ये पानी बहुत ही गर्म हो चुकी है। देखिए, यहाँ पर भाप निकल रहा है, धुआं निकल रहा है। ये एक्सपेरिमेंट सफल रहा। ये देखिए, ओह माय गॉड, भाप निकल रही है, देख सकते हैं। धुआं निकल रहा है इसके अंदर पानी। देखिए, पानी गर्म हो चुका है। यहाँ पर जो भाप है, जो जलकना है, यहाँ पर लग गया है ग्लास के अंदर। अब ये पानी बहुत ही धुआं निकल रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि ये देखिए, मैंने सोचा कि ये ग्लास ब्लास्ट कर जाएगा, इसलिए मैंने बंद कर दिया, फिर से चला दिया। पानी गर्म हो चुका है, इसको मैं बंद कर देता हूँ। गैस से पानी ऑन करता हूँ। गैस से देखते पानी उबला है। देखिए, उबल रही है पानी। ओह माय गॉड गाइस, पानी उबल रही है, देख सकते हैं गाइस, पानी उबल रही है। ओह माय गॉड, जैसे ही मैंने ऑन कर दिया है, देखिए पानी उबल रही है। जैसे बंद कर दिया है, देखिए हो रही है। मैं यहाँ पर रख दिया हूँ। देखिए गाइस, पानी उबल रही है, देख सकते हैं गाइस। बहुत ही भाप निकल रहा है यहाँ से, बहुत ही देखिए धुआं निकल रहा है, देख सकते हैं। बहुत ही मतलब बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है ये।
इसे सब घर पर बड़ों के साथ ट्राई करना। आपने नहीं, हम ज़्यादा कर देंगे जो कासन फट जाएगा, टूट जाएगा। ये देखिए इतना पानी आ रही है। मैं एक बार करीब से दिखा के बंद कर देता हूँ। तो देखिए गाइस बढ़ रही है पानी। सो ये बहुत अमेजिंग ट्रिक थी। अभी फिर से पानी बढ़ रही है, देख सकते हैं। सो गाइस ये चीज़ सब घर पर मत ट्राई कीजिएगा। सो गाइस ये वीडियो अच्छी लगी इस वीडियो को। सो गाइस ये वीडियो अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब के लिए तो सब क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल भी सकते हैं एक्सपेरिमेंट को और मैं बता बाय। और एक चीज़ सब घर पर एकदम मत ट्राई करना, और करते हैं तो बड़े के साथ ट्राई करना। और एक बार लास्ट टाइम